Good morning, children. Today is World Environment Day, and today I am here with an activity before you. Rain water harvesting. इसके बारे में तो आपने सुना ही होगा. It is a technique used to save water. Water is a big issue, environmental issue. Saving of water is a big environment issue nowadays. So we have to save water. और उसका सबसे अच्छा तकनीक जो मुझे दिखाई देता है आजकल वो रेन वाटर हार्वेस्टिंग भी हो सकता है. आपको पता है हम लोगों के घर इसी तरह के होते हैं. मेरा घर, आपका घर, सबका घर इसी तरह होता है. और घरों के ऊपर एक छत होती है, ठीक है. और छत में एक पाइप होती है जहाँ से रेन वाटर बह के जो है वो सारा ड्रेन्स में चला जाता है. और ड्रेन्स में चला जाता है तो वेस्ट हो जाता है. अब हम रेन वाटर हार्वेस्टिंग कर सकते हैं और पानी को सेव कर सकते हैं. कैसे सेव कर सकते हैं? जैसे इस तरह का एक टैंक अगर हम जहाँ पानी का आउटलेट है उसके नीचे बनवा लें, एक इस तरह का टैंक वहाँ पर बनवा लें या एक गड्ढा खुदवा लें जहाँ पे बारिश का पानी हम कलेक्ट कर सकें, तो हम उस पानी को रीयूज़ कर सकते हैं. किस तरह से रीयूज़ कर सकते हैं? इस तरह से हम टैंक में वाटर को कलेक्ट कर सकते हैं. लाइक सपोज दिस इज द आउटलेट फ्रॉम वेयर द वाटर इज गोइंग. सी, यू कैन सी द वाटर इज गेटिंग कलेक्टेड हेयर इन दिस टैंक फ्रॉम द आउटलेट. इट इज़ गेटिंग कलेक्टेड हेयर. तो इस तरह से एक आउटलेट लगा के हम बारिश का पानी उसमें कलेक्ट कर सकते हैं. एक टैंक लगा के बारिश का पानी उसमें कलेक्ट कर सकते हैं. सो दिस इज़ द वे टू सेव वाटर. दिस इज़ द वे टू सेव वाटर. लाइक सी अगेन, बारिश का पानी जो है वो ड्रेन आउट हो जाता है. लेकिन अगर हम एक आउटलेट लगाएं और बारिश का पानी कलेक्ट करें टैंक में, तो इट कैन बी स्टोर्ड. एंड इसी पानी को फिर हम यूज़ कर सकते हैं फॉर वाटरिंग प्लांट्स, फॉर वॉशिंग क्लोथ्स, फॉर क्लीनिंग पर्पसेस एंड ऑल दैट. सो दिस वाज रेन वाटर हार्वेस्टिंग.